एक दिन गांव के डॉक्टर शहर चले गए। गांव वाले परेशान हो गए, अब इलाज कौन करेगा। टॉमी ने सोचा, मैं क्यों नहीं कोशिश करूं। उसने गले में खिलौने वाला स्टेथोस्कोप डाल लिया और दरवाजे पर बोर्ड लगा दिया। डॉक्टर टॉमी हर बीमारी का इलाज। पहला मरीज आया, बंदर। बोला, मुझे पेट दर्द है। टॉमी ने सूंघा और कहा, तुमने फिर से कच्चे आम ज्यादा खाए हैं। बंदर शर्मिंदा हो गया। सही पकड़ा। फिर बिल्ली आई, मुझे नींद नहीं आती। टॉमी बोला, मोबाइल कम देखो, जल्दी सो जाओ। धीरे धीरे सब हंसने लगे और ठीक भी हो गए, क्योंकि टॉमी सबको सही आदतें सिखा रहा था। तभी असली डॉक्टर वापस आए।